फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एकदम मसालेदार चटपटी सूखी पापड़ भेल की रेसिपी लेकर आई हूँ। इतनी टेस्टी बनती है, आप लोग इस रेसिपी को एक बार जरूर से ट्राई करिए। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम इसकी सूखी चटनी बनाएंगे, जिसको स्टोर करके भी आप रख सकते हैं। इसके लिए हम भुना हुआ चना लेंगे, आधा कटोरी मूंगफली के दाने, अब हम इसमें इमली डालेंगे और लाल मिर्ची और हींग, काला नमक, पुदीना की पत्ती, धनिया पत्ती और थोड़ा सा करी पत्ता डालकर अच्छे से इसको पीस लेंगे और स्टोर करके रख देंगे। अब हम भेल लेंगे, इसमें घिसा हुआ एक कच्चा मैंगो मिलाएंगे। अब हम इसमें खीरा बारीक कटा हुआ सेव, बारीक कटा हुआ खीरा, बारीक कटा हुआ मैंगो और हम इसमें थोड़ा सा टमाटर बारीक कटा हुआ डालेंगे और जो हमने चटनी बनाई थी उसकी 2-3 चम्मच भरकर इसमें डाल देंगे। तैयार हो जाएगी हमारी चटपटी सी भेल। हम इसके लिए एक पापड़ को जिस तरीके से हमने काटा है ऐसे करके फोल्ड करते जाएंगे, फूल जैसा बन जाएगा और इसको माइक्रोवेव कर लेंगे आधा मिनट। इसमें अपनी भेल डाल देंगे और ऊपर से अनार के दाने थोड़ा सा नींबू का रस और थोड़ी सी मूंगफली के दाने और सेव की भुजिया डालकर इसको सर्व करेंगे।